ख्याल मेरा रखा जाता है यहाँ भी, लेकिन उतना नहीं जितना वो रखा करता था। हाँ फिकर करते हैं ये लोग भी मेरी, मगर वो जो था वो मेरी एक छींक से भी डरा करता था। ऐसा नहीं कि कुछ खास बदला है उसके बाद जिंदगी में मेरी, बस थोड़ा सा तरीका बदला है और जीने की उम्मीद खो सी गई है। अभी कल ही तो कितना खुश थे हम दोनों, आज मैं किसी और की हूँ और लगता है जैसे मेरी किस्मत ही सो सी गई है। उसके साथ थी तो अपनी खुशी के लिए खुलकर जिया करती थी, आज जिंदगी बीत रही है औरों को खुश करने में, बस सबको दिखाने के लिए ही सांसें चल रही है मेरी, वरना रातें कटती हैं मेरी रोज पल पल मरने में। कभी मैं बच्चे की तरह उसके सामने जिद किया करती थी, मगर अब हर बात मैं बड़ों की तरह दिल में दबा लेती हूँ। खुलकर हंसती थी पहले, उससे लिपट कर रो लेती थी, आज मैं झूठी हंसी के नीचे अपना हर दर्द छुपा लेती हूँ। घर वाले समझते हैं कि उन्होंने जो किया वो सब सही था, मगर मैं आज भी उसके बिना हर पल थोड़ा थोड़ा मर रही हूँ। यहाँ माँ देती है हर छोटी छोटी बात पर बेमतलब के ताने मुझे, और वो माँ जो मुझे अपनी बेटी कहती थी उसे आज भी याद कर रही हूँ। सबको लगता है कि बड़ा घर मिला है तो ऐस में कट रही होगी जिंदगी मेरी, मगर कैसे बताऊं कि उसका वो छोटा सा कमरा मुझे महलों से ज्यादा प्यारा था। वो जो मेरी याद में आज भी शहर की गलियों की खाट छानता है, वो जान था मेरी जो इस जग से न्यारा था। वो आज भी देता है दुआएं इशारों में खुश रहने की मुझे, उसे क्या बताऊं कि खुशी तो उसके दूर जाने के साथ ही चली गई। अपनी खुशियों का ठेकेदार माना था जिन्हें, मेरी सारी खुशियां उन्हीं के हाथों चली गईं। अब जो है वो जिम्मेदारियां और बस सांसों का हिसाब है। मेरे दर्द को कोई नहीं जानेगा, क्योंकि मेरे चेहरे पर मेरे अपनों का झूठा नकाब है। वो मिले तो उससे कहना कि हम उस जहां में मिलेंगे जिधर मोहब्बत पाक होगी, लूंगी साथ फेरे उसके साथ में और तब हम साथ रहेंगे। ये देखकर कुदरत भी खुशी से रोएगी।